तो गाइस आज की वीडियो में हम ये सीखेंगे कि कैसे हम अपने फ़ोन कॉल पे जो रिंगटोन बजती है, किसी की कॉल आती है, उस पर वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं। तो गाइस सिंपली वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक गुजारिश है कि आप लोग हमारे चैनल एमई ग्रुप को नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो गाइस सिंपली वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको जाना है प्ले स्टोर में, वहाँ पर सर्च कर देना है VYNG वीडियो, आ गया वीडियो कॉलिंग रिंगटोन। सिंपली गाइस इसको डाउनलोड कर लेना है। तो मैं डाउनलोड किया हुआ हूँ, ओपन करता हूँ। तो ये देखिए ओपन हो गया, गेट स्टार्टेड। तो पहले मैं सेट कर देता हूँ, इसको अलाउ कर देना है। उसके बाद दिया ड्रॉ वीडियो, इसको भी सेट कर देता हूँ। तो अब नीचे है, इसको ऑन कर दे रहा हूँ। उसके बाद ऑडियो, तो इसको भी सेट कर दे रहा हूँ। गाइस अब तीसरा है, सेट कर दे, चौथा नंबर सॉरी, जो गोइट। तो गाइस मैं अपना नंबर डाल दे रहा हूँ, उसके बाद नेक्स्ट करता हूँ। बस गाइस एक OTP आएगी, उसके बाद ये ओपन हो जाएगा ऐप्स। OTP आ चुकी है, तो मैं OTP गलत हो गई गाइस, एक बार और ट्राई करता हूँ। 86। सिंपली ऐप्स ओपन हो चुका है। उसके बाद मैं कौन सा वीडियो लगाना चाहता हूँ उसको चूज कर लेता हूँ। तो मैं सर्च कर रहा हूँ लव। गाइस दिन हो या रात, सभी मांगा है, सिर्फ आपको मांगा है। जिसको दुआ में मांगा, तू है वही रहनुमा। गाइस ये और देखते हैं। तो गाइस इसी को सिलेक्ट कर देता हूँ। गाइस ये सेट हो चुका है, अब कॉल आएगा तो दिखा देता हूँ। ऐसे ही बजेगा, दिखेगा। तो गाइस है ना ये कमाल के ऐप्स। गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यार। ओके गाइस।